ऐ मेरे मौला, इस वक्त सैलाब की तबाहकारियां हैं, तेरे बंदे तेरी बंदियां अल्लाह अपने घरों से बाहर खुले आसमान तले पड़े हैं। हजारों हजार लोगों के घर बर्बाद हो गए। ऐ अल्लाह, मवेशी बह गए, कई जानें ज़ाया हो गई। ऐ अल्लाह, जितने शहीद हुए उनकी मग़फ़िरत फरमा, जो ज़ख्मी हैं मुसलमान, ऐ अल्लाह उनको जल्दी जल्दी सेहत अता फरमा। जो लोग बेघर हैं, ऐ अल्लाह उनको अपना घर वापस नसीब फरमा, नेमल बदल अता फरमा। जो भूखे हैं अल्लाह, उन तक हमें खिदमत करके खाना पहुँचाने वाला बना दे। ऐ अल्लाह, सब मुसलमानों की गैब से मदद फरमा।